रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो एल्फब ड्रॉप सिरप पे है, जो कि बेसिकली नज़ला, बुखार और इम्यून सिस्टम के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो असल में बेसिकली बात यह है कि जब भी बुखार होता है तब इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है। आपको जितनी भी प्रोडक्ट मिलती हैं, बहुत सारी ऐसी मेडिसिन है जो सिंपल बुखार और नज़ला ज़ुकाम के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिससे बुखार वगैरह जल्दी ठीक नहीं होता। उसकी वजह यह है कि जब तक आपका इम्यून सिस्टम ताकतवर नहीं होगा तब तक बुखार वगैरह, नज़ला ज़ुकाम ख़त्म नहीं हो सकता। तो इसलिए ये बहुत ही अच्छा सिरप है। तो ये दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये सिरप इस्तेमाल करने से ये होगा कि आपका इम्यून सिस्टम भी ठीक होगा और उसके साथ साथ आपका नज़ला, बुखार, ज़ुकाम या कोई और मसला है तो वो भी ठीक होगा, क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी और जिंक इस्तेमाल किया गया है, जिसकी वजह से बच्चों में मोस्टली जो कमी होती है विटामिन सी की या जिंक की, जिसकी वजह से वीकनेस हो जाती है, तो उनको ताकत देने के लिए ये वाला सिरप बहुत ही बेस्ट है। तो आप ये दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल करें। तो इम्यून सिस्टम की वजह से होता है। तो जब इम्यून सिस्टम वीक होता है, तो जब इम्यून सिस्टम ठीक हो तो आप बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो इसलिए ये वाला सिरप आप इस्तेमाल करें जब भी बच्चों को नज़ला, बुखार, गला ख़राब, खांसी वगैरह हो, तो ये बहुत ही अच्छा है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शुक्रिया।